कुछ ऐसे जानवर जिनकी आवाज़ असल ज़िंदगी में अलग होती है, बट टीवी और मूवीज़ में इनकी आवाज़ बहुत ज़्यादा अलग दिखाई जाती है। नंबर 1, ईगल। ईगल की ओरिजिनल आवाज़ कुछ ऐसे होती है। नंबर 2, टाइगर, जिसको देख के फट के हाथ में आ जाता था, उसकी ओरिजिनल आवाज़ कुछ ऐसी है। नंबर 3, लायन, जंगल का राजा लायन, जिसका ओरिजिनल आवाज़ कुछ ऐसी है।